अस्सलाम वालेकुम व्यूअर। आज बहुत दिनों बाद मैं ये वीडियो बना रही हूँ। उम्मीद है कि मेरे व्यूअर मुझे माफ़ कर देंगे। ख़ासकर मेरे सब्सक्राइबर से मैं माफ़ी चाहती हूँ जिनको मेरे वीडियो के लिए बहुत इंतज़ार करना पड़ता है। और मेरी एक प्यारी फ्रेंड है, वो बहुत ज़्यादा तकादा करती है ये वीडियो बनाइए, लेकिन मेरी मजबूरी है, मैं नहीं बना पा रही हूँ। लेकिन आगे से अब इंशाल्लाह मैं हमेशा वीडियो अपलोड किया करूँगी। आज मैं बरसात की तकलीफ़ और परेशानी से कैसे बचा जाए या कम हो सके परेशानी, उसके लिए मैं वीडियो बना रही हूँ। ये बरसात का मौसम आया और सर्दी, खांसी, इन्फेक्शन, इन सब की परेशानी शुरू हो जाती है। अक्सर सर्दी, खांसी, फ्लू, लेथार्जिक का मसला आम हो जाता है। अलग अलग लोगों में अलग अलग असर होता है, किसी को ज़्यादा तकलीफ़ होती है, किसी को कम तकलीफ़ होती है। हमारा बॉडी हमारे इन्वायरमेंट में मौजूद टॉक्सिन से हमेशा लड़ता रहता है। हमारा इम्यून सिस्टम इन सब से लड़ने में एक फ़ौज या सिपाही जैसा काम करता है। इम्यून सिस्टम जितना मजबूत होगा, आदमी उतना कम बीमार पड़ेगा। बीमारी से लड़ने की ताकत जितनी कम होगी, आदमी उतना ज़्यादा बीमार होगा। तनाव, अच्छी ग़िज़ा की कमी, क्रोनिक डिजीज़ेस, लीवर का कमज़ोर होना, थायराइड का फंक्शन कम होना, टॉक्सिन, ये सब हमारी बीमारी से लड़ने की ताकत को कम कर देता है। लेकिन नेचर ने हमें बहुत सारी चीज़ें दी हैं जिससे हम अपने इम्यून सिस्टम यानी बीमारी से लड़ने की ताकत, जिसको क़ुव्वत मदाफ़ियत भी कहते हैं, इसको बढ़ा सकते हैं। अब हम बताते हैं कि वो कौन से खाने की चीज़ें हैं, कौन सी खाने की चीज़ें हैं जो हमें अंदर से मजबूत करती हैं, हमारी बीमारी से लड़ने की ताकत को बढ़ाती हैं, क़ुव्वत मदाफ़ियत को मजबूत करती हैं, इम्यून सिस्टम को मजबूत करती हैं। तो मैं आपको पहले इंट्रोडक्शन दे दूँ कौन कौन सी चीज़ें हैं, फिर मैं बताऊंगी कि किस तरीके से इस्तेमाल करना है। ये है टर्मरिक, हल्दी, ये है लौंग, क्लोव्स, ये है कलौंजी जिसको अनियन सीड भी बोलते हैं, ये है अजवाइन जिसको ऑरिगेनो कहते हैं, और ये है जिंजर पाउडर, ड्राई जिंजर पाउडर। ये जिंजर है, ये जिंजर पाउडर है, और हनी। तो सबसे पहले मैं आपको हल्दी के बारे में बताती हूँ कि हल्दी एक ऐसा हर्ब है, इसमें बहुत हीलिंग प्रॉपर्टीज़ हैं। जैसे कभी घाव पे भी इसको लगाते हैं, कट हो जाए उसमें लगा लिए तो इन्फेक्शन को फ़ौरन दूर कर देता है। और मानसून से रिलेटेड इन्फेक्शन के लिए हल्दी बहुत बहुत बेहतरीन हर्ब है। आधी चमची आधी चमची मीन्स ये देखिए, ये छोटी चमची है, ये छोटी चमची से इतनी हल्दी आप ले लीजिए, और इतनी एक चमची शहद ले लीजिए। ये इतनी बड़ी चमची से एक चमची शहद ले लीजिए और उन दोनों को मिक्स कर लीजिए। उन दोनों को मिक्स करके अच्छे से, और उसको दिन में 2 बार लें। ये सर्दी के लिए बहुत अच्छा है, और ये हमारे ब्लोटिंग, गैस और अनपच में भी फ़ायदेमंद है। किसी को गैस बहुत ज़्यादा बन रही हो तो उसमें भी उसको फ़ायदा करेगा। और ये इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है और बीमारी से लड़ने की ताकत को बढ़ाता है। ताज़ा हल्दी का जूस अगर मिल जाता है, अगर फ्रेश हल्दी होती है, जो जैसे इसकी तरह, अगर जैसे ये जिंजर है, इसी तरह अब टर्मरिक हल्दी का भी की भी गांठ होती है, तो वो अगर मिल जाए तो उसका एक छोटा टुकड़ा लेना, जैसे ये इतना टुकड़ा है, इतना टुकड़ा लेना, और लेके उसको पीस लें पानी में, और फिर छान के उसको दिन में 2 बार पिएं। तो इससे इन्फेक्शन भी दूर होगा और सर्दी खांसी में जो सर्दी खांसी से हमें बचाएगा, क्योंकि हमारा इम्यून सिस्टम मजबूत होगा तो सर्दी खांसी से हमें बचाएगा। उसके बाद है अदरक यानी जिंजर, ये जिंजर अदरक, ये उसका अदरक का सूखा पाउडर है, सौंठ पाउडर जिसको कहते हैं, ये सूखा पाउडर है। अदरक ये भी एक बहुत अहम इम्यून बूस्टर है, हमें खाने में इसको ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए। अगर सर्दी खांसी हो गई है, गला ख़राब है, तो अदरक की चाय बना के पिए। अदरक को उबाल लीजिए, थोड़ा सा टुकड़ा, इतना टुकड़ा अदरक का लेके, और इसको उबाल लीजिए, उबाल के बारीक बारीक काट के इसको उबाल के इसको पानी पीजिए। इसमें आप थोड़ा 1-2 लौंग भी डाल सकते हैं, क्लोव्स भी डाल सकते हैं,
या फिर आप जब भी चाय बनाएं तो उसमें एक छोटा टुकड़ा, इतना छोटा टुकड़ा अदरक का बारीक काट के डाल दें, तो उससे गले की खराश बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और अगर साइनस की वजह से सर दर्द कर रहा है तो उसमें भी आराम मिलेगा। बंद नाक, नाक बंद हो गई होगा सर्दी की वजह से तो वो नाक खुल जाएगी, और साइनस की पेन में तो ये बहुत फ़ायदा करता है। उसके बाद है कलौंजी। कलौंजी तो अब जैसे कहा गया है कि ये मौत के सिवा, हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है कि मौत के सिवा सभी बीमारियों का इलाज है कलौंजी में। तो कलौंजी इम्यूनिटी, कितनी भी कमज़ोर इम्यूनिटी हो उसमें बहुत फ़ायदेमंद है। और जो भी बीमारी होती है कमज़ोर इम्यूनिटी की वजह से, उसमें बहुत असर करता है। कलौंजी में एसेंशियल फैटी एसिड होता है जो इम्यून सेल को बनाने और बढ़ाने में मदद करता है, और ये नर्वस सिस्टम के लिए भी बहुत अच्छा है। हमारे जहन के लिए ये बहुत अच्छा है। इसे दाल, सब्ज़ी, चटनी, सब्जी में डाल सकते हैं। इसको आप ऐसे ही 30 दाना रोज़ खाया करें, तो इससे आपका इम्यून सिस्टम मजबूत रहेगा, और इससे आप बरसात के दिनों में आप बीमारी से लड़ने की ताकत रहेगी। अजवाइन, अजवाइन अरिगेनो, इसको इंग्लिश में अरिगेनो कहते हैं, और ये अजवाइन है। तो अजवाइन तो सर्दी में फ़ायदा करता है, तो मेरे ख्याल से सबको पता है। और सर्दी की वजह से अगर सर में दर्द, तेज़ दर्द हो रहा हो या माइग्रेन हो, तो एक मसलिन क्लॉथ में इसकी पोटली बना के बांध के उसको थोड़ी थोड़ी देर पर सूंघें। इससे इससे सर का दर्द, माइग्रेन का दर्द ये ठीक हो जाएगा। अजवाइन को चबा कर अच्छे से 1 चमची अजवाइन ले लें, उसको अच्छे से चबा कर गर्म पानी के साथ पी लें, तो इससे कफ और बलगम जो जमा होगा वो निकल जाएगा। हनी, शहद। शहद तो आप जानते ही हैं कि ये बहुत ही अच्छी चीज़ है। बच्चों को शहद लोग देते ही हैं कि सर्दी खांसी से बचाव रहे और अंदर से मजबूत हो, और शहद का इस्तेमाल तो हमें बराबर करना चाहिए। इसके इस्तेमाल से हमारा वाइट ब्लड सेल मजबूत होता है। वाइट ब्लड सेल जो हमारी बीमारी से लड़ता है वो बहुत मजबूत होता है, और इससे वायरल इन्फेक्शन और बैक्टीरिया का असर कम होता है। 2 चमची अदरक का जूस, ये जिंजर जूस, इसको क्रश करके इसका जूस निकाल लें। जिंजर जूस और 2 चमची, और 2 चमची शहद, हनी, इसको मिला के और इसको थोड़ा सा जैसे गैस पर रख के थोड़ा सा गर्म कर लें, या नहीं अगर गर्म कर सकते हैं तो आप ऐसे ही ठंडा पी लें। वैसे गर्म करेंगे तो ज़्यादा फ़ायदा है, तो गर्म करके इसको पी लें। इससे सर्दी, खांसी, गले की खराश सब ठीक हो जाती है। लौंग, क्लोव्स, ये एंटी इन्फ्लेमेटरी होता है। इसमें गले में दर्द वर्द हो या दांत के दर्द में भी अगर आप लौंग लगाएंगे, चबाएंगे, तो उसमें आराम मिलता है। जो थ्रोट इन्फेक्शन होता है तो डॉक्टर हमें हमारे गले में लौंग का ही, थ्रोट पेंट जो लगाते हैं वो लौंग का तेल ही होता है। तो ये एंटी इन्फ्लेमेटरी होता है, और ये सिर्फ सर्दी खांसी में नहीं, ये अस्थमा में, सांस की कोई भी तकलीफ़ हो, साइनस, यहाँ तक कि टीबी में भी फ़ायदेमंद है। गले में इसका तेल लगाना या इसको सिर्फ चबा लेना ही काफ़ी है। अगर मान लिया आपको बार बार खांसी आ रही है और खांसी से आप एकदम परेशान है, बार बार एकदम रुक ही नहीं रही है खांसी, ऐसा लग रहा है गले में कुछ चुभ रहा है, तो बस आप इसका 2 पीस खा लें। आप देखिएगा बस खाते ही जैसे ही इसका जूस गले में गया और एकदम खांसी में आराम आ गई। ये बहुत लोग नहीं जानते हैं, लेकिन ये सही है, मैंने आजमाया हुआ है और बहुत लोगों को बताया भी है। बस आप इतना ध्यान रखें कि दिन में अगर 10 बार खांसी आ रही है, 10 बार आप इसको इतना लौंग नहीं खाना है। दिन में आपको 2 बार 3 बार अगर इस तरह खांसी आती है तो आप 1 लौंग चबा लीजिए, और उससे आपको आराम मिल जाएगा। पूरे दिन में 4 लौंग भी खा लिया तो बहुत है, इससे ज़्यादा नहीं खाइए, क्योंकि ये गर्म होता है। उसको ज़्यादा खा लेंगे तो फिर चेहरे पे, फेस पे दाना निकलना शुरू हो जाता है। तो इसीलिए ये एडवाइजेबल है कि आप 4 से 5 लौंग खाएं, इससे ज़्यादा दिन भर में ना खाएं। और इस तरह आपने देखा कि ये सब चीज़ें जो हैं वो हमारे लिए कितनी फ़ायदेमंद है। हम, और ये सब चीज़ें हमारे किचन में मौजूद हैं, हमें कहीं बाहर नहीं जाना है,
और ये हम इजीली इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसको इस्तेमाल करने में कोई परेशानी नहीं है, कोई मुश्किल नहीं है। बस ज़रा सा आपको ध्यान रखना है। लौंग है, मसाले में हल्दी यूज़ करते हैं, लौंग तो यूज़ करते ही हैं, अदरक चाय के लिए या सब्ज़ी में डालते हैं, कलौंजी सब्ज़ी में डालते हैं, शहद घर में रहता ही है, अजवाइन भी सब्ज़ी में डालते हैं, अचार में डालते हैं। और अगर अदरक का पाउडर नहीं है, यानी सौंठ का पाउडर, अदरक सूखे सौंठ का पाउडर, जैसे सूखे सौंठ का पाउडर है, ये अगर नहीं है तो कोई बात नहीं है, आप इसको कश करके चाय बनाइए या खाने में डालिए, पीस के खाने में डालिए। लेकिन ये सब चीज़ें आप बराबर इस्तेमाल करेंगे तो आप हर तरह की इन्फेक्शन और बीमारी से बचे रहेंगे। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आएगा, और मेरे सब्सक्राइबर और अपना कमेंट देंगे कि अगर इसमें मैंने कुछ कमी की है या कुछ कमी रह गई है तो मैं इसको सुधार सकूं और आगे अच्छे वीडियो बना सकूं। आपकी तारीफ़, आपका कमेंट, आप जो हमें सजेशन देते हैं, वो सब हमें इनकरेज करता है या मैं अच्छे से अच्छा वीडियो बना सकूं। तो मैं तो ये चाहती हूँ कि आप सब लोग हेल्दी रहें और खुश रहें और हमें अपनी दुआओं में याद रखें। टेक केयर।